Hello students, welcome to our YouTube channel. In this video, we will discuss Odisha Adarsha Vidyalay entrance examination for class 5 students. Subject English, the story Raju and the Rooster, OAV probable question answer and explanation. Story name is Raju and the Rooster. Raju is name of a boy and Rooster means the male hen, we can say the cock, C-O-C-K, अंडीरा कुकुड़ा कहुए ओडिया रे। स्टोरी स्टार्ट करवा एथरू जहाँ प्रोबेबल क्वेश्चन आसो ओडिशा आदर्श विद्यालय एंट्रांस एग्जामिनेशन रे सेटा भी डिस्कस करनवा। फर्स्ट स्टार्ट करिया पैराग्राफ नंबर 1। Once there lived a boy named Raju with his parents and grandparents. थरे राजू बोली जड़े पिला तार बापा माँ एवं जेजे बापा माँ सहित बास करुला बा रहुला। They had about 2 dozens of hens and roosters. सेमानकर पाखापाखि 2 डजन 1 डजन मीन्स 12 आउ 2 डजन मीन्स इंटू 2 24 तांकर पाखापाखि 24 नंबर्स ऑफ हेन थिले आउ रूस्टर्स थिले। हेन कहले ये फीमेल कक कह जाए माई कुकुड़ा आउ रूस्टर्स मीन्स मेल हेन कहि परिबा बा कक बा अंडीरा कुकुड़ा बा गंजा थिले। एंड चिक्स वेआर डिफिकल्ट टू काउंट एज दे वेआर मेनी एवं चिक्स गुड़ाक चिक कले कुकुड़ा छुआ कुकुड़ा चिया से गुड़ाक बहुत गुड़ाए थिले आउ डिफिकल्ट टू काउंट माने गणिबा मुश्किल अटे छोट छोट कुकुड़ा मानकु माने एते संख्या थिले बहुत गुड़ाए थिले। द बिगेस्ट ऑफ द रूस्टर्स वाज कॉल्ड किंग एज ही हैड ए बिग रेड क्राउन। सबुठारु बड़ जोटा थिला रूस्टरटी ताहाकू किंग बोली डका जाउथला कारण ताहार गोटे बड़ नाली मुकुट थिला ता मुंडरे। वन डे मुकुट मीन्स ता जो कुकुड़ार चूल ऊपर मुंड ऊपर थाए देख ये पिक्चर देख ये तो एटा क्राउन कह जाए तो मुंड ऊपर अच्छे यस। देन वन डे दिने किंग द रूस्टर वाज इन ए बैड मूड। किंग जो रूस्टरटी थिला से गोटे बैड मूड रे थिला अर्थात मन ठीक नथिला। ही चेज्ड द हेन्स से कुकुड़ा मानक पछरे पश्चाधावन कला बा दौड़िला। फट विथ अदर रूस्टर्स अन्य रूस्टर मानक सहित झगड़ा कला युद्ध कला। एंड किल्ड मेनी चिक्स एवं बहुत गुड़े कुकुड़ा छोट छुआ को मारी पकेला। राजूस फादर एंड ग्रांडफादर वांटेड टू कैच द किंग। राजूर बापा एवं जेजेबापा ए कुकुड़ा को धरिया को चाहिए। बट किंग फ्ल्यू अप ऑनटू द मैंगो ट्री किंतु ए जो राजा रूस्टर थिला ये उड़ीगला फ्ल्यू अप माने ऊपर को उड़ीगला मैंगो ट्री जो आंब गछ ऊपर को। एंड सैट देयर ऑल डे लॉन्ग सिंगिंग एवं सेठारे बसी लंबा समय पर्यंत गाइला कक्कू डुडुलडू ऑल द टाइम। तो यहाँ से डाकुला ओके कक्कू डुडुलडू ऑल द टाइम एमती से आउ थे गुड़ा उच्चारण करुला। फास्ट राजूस मदर ट्राइड टू कैच द रूस्टर। प्रथमे राजूर माँ रूस्टर को धरिया चेष्टा कले। सी ब्रॉट सम ग्रेन्स ऑफ राइस एंड थ्रू द राइस ऑन द ग्राउंड। से किछि जो चाउल दाना चाउल शस्य ग्रेन कले शस्य राइस चाउल नहीं कि आसिले एवं थ्रू फपाड़े ये चाउल गुड़ाक ग्राउंड माटी ऊपर फपाड़े। सी सेड से कहले किंग माय डियर किंग राजा मो प्रिय राजा कम डाउन डियर तल को आस एंड हाव सम ग्रेन्स ऑफ राइस एवं किछि चाउलर शस्य खाओ। किंग डिड नॉट मूव एन इंच। राजा जो किंग थिला रूस्टर से आदौ हलचल हला नहीं गोटे इंच मध्य घुंचला नहीं। एंड सेड एवं कहला तार डाकिला कक्कू डुडुलडू नो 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 से ना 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 कहला आसलानी। नेक्स्ट देखिए आउ किए ट्राए करेंगे सेकेंड द्वितीय रे राजूस फादर ट्राइड टू कैच द किंग। राजूर बापा चेष्टा कले किंग को धरिया द रूस्टर को। ही ब्रॉट सम ग्रेन्स ऑफ व्हीट से किछि चाउलर शस्य जो व्हीट कहले गहम शस्य छाणिले। एंड थ्रू देम ऑन द ग्राउंड एवं माटी ऊपर ताकू बिछाई देले बा फपाड़िले थ्रू अर्थ फपाड़िले। ही सेड से कहले किंग माय डियर किंग कम डाउन डियर एंड हाव सम ग्रेन्स ऑफ व्हीट। तो आस तलक आस एवं व्हीटर किछि शस्य खाओ। किंग डिड नॉट मूव एन इंच एंड सेड कक्कू डुडुलडू नो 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 ये से मना कला। देन
थर्ड तृतीय द ग्रैंडफादर ट्राइड टू कैच द रूस्टर जेजेबापा आसिले रूस्टर को धरिया पई ही ब्रॉट सम लॉफ्स ऑफ ब्रेड से किछि ब्रेड रो किछि खंड किछि पीसेस नै कि आसिले एंड थ्रू देम ऑन ग्राउंड एवं ताकू माटी ऊपर फपटले ही सेड किंग माय डियर किंग कम डाउन डियर एंड हैव सम क्रम्स ऑफ राइस आसो एवं किछि क्रम्स ऑफ राइस किछि चाउलर क्रम्स खाई के जाओ किंग डिड नॉट मूव एन इंच एंड सेड आदु हलचल हला नहीं गोटे इंच मध्य एवं कहला से सेम कक्को डुडुलडू नो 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 तापर एबे आसीबो राजू फाइनली राजू केम विथ ए स्मॉल ओल्ड बास्केट फुल ऑफ कॉकरोचेस शेषे राजू आसिला देख एठी गोटे बाक्स गोटे कार्टून रे आसिला सेथरे किछि कॉकरोचेस थिले असरपा गुडाक थिले असरपा ए जो हैन खाइबा ए जो रूस्टर खाइबा भल पाए ही न्यू से जानिथिला से मीन्स राजू जानिथिला ही न्यू वेल दैट व्हाट रसगोल्लाज आर टू मेन रसगोल्ला गुड़ाक जेपरी मनीष मान खाया प्रिय अटे कॉकरोचेस आर टू हैन असरपा गुड़ाक एमान को खाया हैन बहुत भल पाए ही ऑल्सो न्यू वेल से जानिथिला दैट जे किंग हाड बीन पैम्पर्ड ए लॉट बाय हिज मदर फादर एंड ग्रैंडफादर ए किंग को बहुत एमाने आनिया चेष्टा कले माँ बापा एवं जेजेबापा सो ही डिड नॉट कॉल हिम एट ऑल तेणु ताहाको से डाकिला नाही ही जस्ट शोड हिम द बास्केट एंड ओपन इट से केवल बास्केट देखै देला से रूस्टर आड़ को एवं खोली देला किंग फ्रॉम द टॉप ऑफ द ट्री सॉ सम कॉकरोचेस क्रॉलिंग आउट ऑफ द बास्केट तो ऊपर से रूस्टर देखिला किछि कॉकरोचेस गड़ी गड़ी आसुचंती ही कुड नॉट वेट एनी लॉन्गर से आदौ विलंब करि पल्ला नाही ही फ्ल्यू डाउन देखा फ्ल्यू अप कहले ऊपर को उड़ीथिला फ्ल्यू डाउन कहले तल को उड़ी आसिला द मैंगो ट्री आंब गछर इन नो टाइम आदौ समय नष्ट न करी एंड सैट नियर राजू एवं राजू पाखरे बसीगला एज ही जेहेतु से ट्राइड टू स्वालो सम फ्रॉम द बास्केट तो बास्केट रू किछि असरपा को से स्वालो गिळिबा पई चेष्टा कला राजू कट इमिजियली राजू ताको सहजरे धरि नेला एंड द रूस्टर हार्ड लिटिल टाइम टू से कक्को डुडुलडू एवं रूस्टर पाखरे खूब स्वल्प समय थिला अल्प समय थिला कक्को डुडुलडू कहिबा पई एबे देखिबा ए चैप्टर केमते क्वेश्चन आसीबो ओएवी रे क्वेश्चन नंबर 1 राजू लिव्ड विथ डैश राजू वास करथला कहा सहित देख ऑप्शन नंबर ए रे ता बापा बी हिज मदर ता माँ सी ग्रैंडफादर ता जेजेबापा माँ ए ऑल ऑफ दिस ओके ए समस्त सहित से वास करथला क्वेश्चन 2 दे हार्ड डैश से मानकर थिला कोन थिला ऑप्शन एथरु हबो देख ऑप्शन नंबर डी टा हबो ओके ए डजन ऑफ हैन एंड रूस्टर्स एंड मेनी चिक्स क्वेश्चन 3 हु वाज किंग राजा किए थिला यह ऑप्शन सी द बिगेस्ट ऑफ द रूस्टर रूस्टर मन कहथिरु जे सबठारु बड़ थिला सी क्वेश्चन नंबर 4 वेयर डिड द किंग फ्लाई ऑफ एंड सिट देयर ऑल डे केउं ठाकू किंग उड़ जाइथिला ऑप्शन नंबर ए टू द मैंगो ट्री हबो देन क्वेश्चन 5 हु फास्ट ट्राइड टू कैच किंग को प्रथम धरा पई किसी चेष्टा करथिले प्रथम तांको मदर रेथिले तेणु ऑप्शन नंबर बी इज करेक्ट क्वेश्चन 6 किंग माय डियर किंग कम डाउन डियर एंड हैव सम ग्रेन्स ऑफ राइस हु सेड दिस राइस रो किछि दाना खाई के जाओ बोली के कहिथिले तांको मदर कहिथिले राजू रो कारण से राइस रो क्रॉप्स नेकी जाइथिले जो फसल नेकी जाइथिले ग्रेन ओके नेक्स्ट क्वेश्चन 7 क्वेश्चन इज हु पैम्पर्ड किंग ए लॉट एताकू आनिबा पई बहुत चेष्टा की करिथिले ऑप्शन नंबर डी हबो ऑल ऑफ देम माने ए समस्त दे करथिले ओके ए बी सी नेक्स्ट 8 हु ट्राइड टू कैच द किंग जस्ट बिफोर राजू रो जस्ट पूर्वरु किए आसीथिले धरिया पई हम देखथिले तांको जेजेबापा तेणु ऑप्शन नंबर सी हबो देन क्वेश्चन 9 व्हाट डिड राजूस ग्रैंडफादर ब्रिंग फॉर किंग राजा किंग पई जेजेबापा कोन नै कि आस्थिले ऑप्शन नंबर बी हबो लोव्स ऑफ ब्रेड रुटीर किछि खंड नै कि आस्थिले क्वेश्चन नंबर 10 क्वेश्चन इज वन डे किंग वाज इन बैड मूड एंड किल्ड दिने किंग बहुत खराब मूड रे थिला एवं से मारी पकेला काहाकू मारी पकेला एथरो देखो मेनी चिक्स हबो ओके बहुत गुडे चिक को से मारी पकेथिला देन क्वेश्चन नंबर 11 व्हाट डिड राजूस फादर ब्रिंग फॉर किंग राजूर बापा कौन नहीं के आसले ऑप्शन नंबर सी ग्रेन्स ऑफ व्हीट
क्वेश्चन 12 हु वाज सक्सेसफुल इन कैचिंग किंग किए सक्सेसफुल है धरने सक्षम राजू सक्सेस होता सफल होता 13 व्हाट डिड राजू ब्रिंग फॉर किंग कौन राजू नहीं कि आसी देखी कोक्रोचेस तेणु एटा हम 14 हु वाज द क्लेवरेस्ट सबुठारु चतुर किए थिला ना राजू निजे चतुर थिला ताकू धरि परिथिला 15 इट वाज कॉल्ड किंग बिकज इट हाड यह किंग कहुला कारण यार कौन थिला देख ऑप्शन टा डी हम ए बिग रेड क्राउन एटा फर्स्ट पैराग्राफ रे डिस्कस करथिले नेक्स्ट वीडियो रे आमे हाउ क्लेवर स्मॉल चिल्ड्रेन रो चैप्टर एक्सप्लेनेशन सहित यार प्रोबेबल क्वेश्चन आंसर गुडा डिस्कस करिया To attend our online class, please do call us or send WhatsApp message to our WhatsApp mobile number 6372482818. Please like the video and share among your friends. If you are new in our channel, please subscribe our channel. Soon we will meet in a new video. Till then, thank you, bye bye and take care.